हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट लेटर एस। इस वीडियो में हम लेटर एस के 4 डिफरेंट साउंड्स के बारे में बात करेंगे जो डिफरेंट वर्ड्स में देता है। बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू टॉक अबाउट द प्रोडक्शन ऑफ लेटर एस। सबसे पहले हम लेटर एस के प्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। जब हम लेटर एस को प्रोड्यूस करते हैं तो हमारा टिप ऑफ द टंग हमारे अल्वियोलर रिज की तरफ बिल्कुल रेस होता है, उठता है, लेकिन ये अल्वियोलर रिज के साथ नहीं लगता, अल्वियोलर रिज के साथ पूरी तरीके से कांटेक्ट में नहीं आता। इनके बीच में थोड़ा सा स्पेस रह जाता है और उस स्पेस में फिर एयर बाहर निकल जाती है और इस साउंड प्रोड्यूस होता है। सो लेट्स प्रोसीड टू एग्जांपल। साउंड नंबर 1 में हम बात करेंगे लेटर एस के अपने ही साउंड में। इसमें लेटर एस अपना ही साउंड देता है। फॉर एग्जांपल सन, स्मॉट, सिंगल, कोर्स, सिप्स, पास एट्सेट्रा। यहाँ पर जितनी वर्ड्स भी मैंने लिखे इन्हीं तमाम वर्ड्स में लेटर एस अपना ही साउंड देता है। नाउ लेट्स प्रोसीड टू साउंड नंबर 2 वेयर लेटर एस गिव्स लेटर जी साउंड। इन्हीं तमाम वर्ड्स में लेटर एस लेटर जी का साउंड देता है और ऐसा इसलिए होता है जब लेटर एस से पहले या लेटर एस के बाद लेटर आई आ जाता है, वावल आई आता है, तब वहाँ पर ये लेटर जी का साउंड देता है। ये लेटर जी का साउंड तब भी देता है जब ये वॉइस्ड साउंड यानी वॉइस लेटर के बाद आता है। उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल पॉइजन, एज, म्यूजिक, फिजिक्स, पोजीशन। इन्हीं तमाम वर्ड्स में अगर आप वीडियो पास करें तो इन्हीं तमाम वर्ड्स में लेटर एस से या पहले या लेटर एस के बाद लेटर आई आया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर लेटर एस लेटर जी का साउंड देता है। लेटर एस लेटर जी का साउंड तब भी देता है जब लेटर एस वॉइस्ड साउंड के बाद यानी वॉइस लेटर के बाद आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल रॉब्स, जॉब्स, जग्स, रेंस एट्सेट्रा। नाउ वी विल प्रोसीड टू साउंड नंबर 3 जहाँ पर लेटर एस लेटर जा साउंड देता है। अब इन्हीं तमाम वर्ड में लेटर एस लेटर जा का साउंड देता है। ये इसलिए लेटर जा का साउंड देता है जब लेटर एस दो वावल के बीच में आता है, जो भी वावल्स हो वहाँ पर फिर भी लेटर जा का साउंड देता है। फॉर एग्जाम्पल मेजर, प्लेजर, लेजर, कैजुअलिटी, विजन। अब जब भी लेटर एस से पहले लेटर आर आ जाता है तो वहाँ पर भी लेटर एस लेटर जा का साउंड देता है, इसी तरह साउंड देता है। फॉर एग्जाम्पल कन्वर्जन, डाइवर्जन एंड इमर्जन। नाउ वी विल प्रोसीड टू साउंड नंबर 4। अब साउंड नंबर 4 में लेटर एस लेटर शिन का साउंड देता है। जब लेटर एस के बाद एच आ जाता है, इसको हम डायग्राफ कहते हैं, तो तब वहाँ पर लेटर एस लेटर शिन का साउंड देता है। लेकिन इसी तरह भी होता है जब लेटर एस के बाद लेटर यू वावल जाता है तो वहाँ पर भी इसी तरह का साउंड प्रोड्यूस होता है। फॉर एग्जाम्पल शाइन, श्योर, शुगर, श्योरिटी एट्सेट्रा। नाउ लेट्स प्रोसीड टू साइलेंट एस। लेटर एस उन्हीं तमाम वर्ड में साइलेंट होता है जब लेटर एस के बाद लेटर एल आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल आइलैंड, आइल। इन्हीं दो वर्ड में भी लेटर एस साइलेंट है। फॉर एग्जाम्पल डेवरी and vacant. So I hope this video was very helpful for you. Please don't forget to subscribe and follow the page. Thanks for watching.